हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए साउंड ई लेके आई हूँ। ई के कई वर्ड होते हैं, जैसे एग्ज़ाम्पल के तौर पे दिया है 11 11, एग्ज़ाम परीक्षा, लाइक समाज का उच्चारण वन, इंग्लिश अंग्रेजी, एग्ज़ाम्पल उदाहरण। ठीक है, ये तो छोटे ई के वर्ड थे। अब है साउंड ऑफ ई। ई कहीं ई आता है, सिंगल ई आता है, कहीं डबल ई आता है, कहीं ई के साथ ए आता है, तो इसको बड़े ए की मात्रा कहेंगे। जैसे बी, एग्जाम्पल के तौर पे बी होना, ही वह एक परशु, कीप रखना। तो ये थे, इनमें कईयों में डबल ई आता है और कई में ये ए भी लगकर आता है। कई वर्ड ऐसे होते हैं। अब थर्ड की बात करते हैं ए। इसमें साउंड ए आ रहा है मगर है ई, इसमें साउंड कई वर्ड में साउंड ए आता है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे हैन मुर्गी, पैन पैन, एंटर घुसना, इल्बो कोहनी। साउंड ऑफ ई के 3 साउंड होते हैं, छोटी ई, बड़ी ए। ये तो हमारा आज का वीडियो था ई साउंड का। ये वोवल्स 5 तरह के होते हैं, ई, ए, ई, आई, ओ, यू। तो हमने ए कर लिया, अब ई था आज हमारा। जिसको भी ये वीडियो पसंद आई हो, प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें। अगली वीडियो लेकर मैं बहुत जल्दी आऊँगी। धन्यवाद।